अभी मैं ट्रायल पे निकला हूँ। जो विंडोज़ का जो प्रॉब्लम आता है, एसी जुगाड़ लगा के हमने सेटिंग किया है। तो हवा का जो प्रेशर आता है ब्लॉक शूट करने के टाइम में, वो कम हुआ कि नहीं वो तो मुझे तो पता नहीं चल रहा है। और मैं तो बोलता ही जा रहा हूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हो रहा है कि नहीं। मेरे ख्याल से तो विंडोज़ का जो प्रॉब्लम है वो 100% ख़त्म हो जाना चाहिए। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। सो गाइस, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जो नए नए बिगिनर राइडर है, मोटो ब्लॉगर है, उनके लिए काफ़ी सारा बहुत ही दिक्कत आता है विंड नॉइज़ के बारे में। यानी जब भी ब्लॉग शूट करते हैं, जब भी कोई मोटो ब्लॉग बनाते हैं, तो बहुत ज़्यादा यानी वॉइस का प्रॉब्लम आता है। मैं जब पहले शुरू किया था तब भी आता था ऐसा। मैं ब्लॉग शूट करने के टाइम में मेरा वॉइस बराबर क्लियर नहीं आ रहा था। ज़्यादा से ज़्यादा जो हवा का जो प्रेशर है उसका बहुत फड़फड़ फड़फड़ करके ऐसा बहुत ही आवाज़ आता है। तो इसके लिए मैंने एक हल निकाला है। तो मुझे काफ़ी सारा मदद मिला है इसमें। तो आप लोग अगर ट्राई करोगे तो आपको भी अच्छा होगा। 90% जो प्रॉब्लम होता है वो बहुत ही कम हो जाएगा। देखो, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दो और दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आओ, मैं देसी जुगाड़ करके जो विंड नॉइज़ का जो प्रॉब्लम है इसको हमने सॉल्व किया है, मैं बताऊंगा। ठीक है, तो आप लोग देखो, देखते रहो। गाइस, आप देख सकते हो ये मेरा हेलमेट है, ये एक्सोर का हेलमेट है। गाइस, हमने कैसे 90% तक जो विंड नॉइज़ का जो प्रॉब्लम आता है, जो वॉइस का जो प्रॉब्लम आता है इस ब्लॉग शूट करने के टाइम में, कैसे हमने कम कर दिया है। तो देसी जुगाड़ करके मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आप लोग देखो कैसे हमने किया। गाइस, ये देख रहे हो, ये मास्क है जो हमने दुकान से ख़रीदा है। 15-20 रुपए में आप लोगों को मिल जाएगा। आप खरीद के ये जो हेलमेट है यहाँ पे सेटिंग करके आपको लगाना है। इसके वजह से 40% तक आपका कम हो जाएगा विंड नॉइज़। और आप हेडफोन से भी आप मोटो ब्लॉग शूट कर सकते हो, हेडफोन में भी चलेगा। या फिर बोआ का माइक मिलता है, मोयानो का माइक मिलता है, वो बहुत ही महंगा होता है। जो नए मोटो ब्लॉगर हैं, पैसों की वजह से, मनी प्रॉब्लम की वजह से खरीद नहीं पाते। तो हमने 60-70 रुपये में ये जो हेडफोन हमने ख़रीदा है, इसको हमने सेटिंग किया है। सेटिंग करके लगाया। कैसे लगाया, ये देखो, हेलमेट में, हर एक हेलमेट में ऐसा फोल्डिंग सिस्टम रहता है। तो हमने ये जो हेडफोन है इसको हमने ऐसे सेट करके लगाया। और ये जो आपको माइक दिखाई दे रहा है, ये माइक को हमने यहाँ पे लगाया। ये आपको माइक जो दिखाई दे रहा है, ये माइक, ठीक है, इसको हमने यहाँ पे लगाया। तो इसके वजह से आपको 90% तक कम हो जाएगा जो विंड नॉइज़ का प्रॉब्लम है। गाइस, देखा आप लोगों ने कैसे हमने देसी जुगाड़ करके सेटिंग किया विंड नॉइज़ प्रॉब्लम ख़त्म करने के लिए। तो आप लोग भी कर सकते हो, ये ट्राई कर सकते हो। तो 90% तक अगर ट्राई करोगे तो कम हो जाएगा। और एक बात ध्यान से रखना, जो माइक हो या फिर हेडफोन आप मोटो ब्लॉग शूट करने में जो यूज कर रहे हो, माइक को जो मुँह फेस के सामने मत रखना, यहाँ पे रखना, नहीं तो यहाँ पे रखना। ताकि अगर यहाँ पे रखोगे तो आप कुछ भी बोलोगे तो आवाज़ फट सकता है। ठीक है, इसीलिए आप यहाँ पे रखना, नहीं तो यहाँ पे रखना माइक। तो इसके वजह से बहुत ही क्लियर आ जाएगा ऐसा करोगे तो। बस यही बताना था आप लोगों को। तो हमने भी ट्राई किया है, आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दो और दोस्तों के साथ शेयर करो। और जो नए मोटो ब्लॉगर हो, जो नए यूट्यूबर हो, देख रहे हो मेरे इस वीडियो को, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बस, ठीक है। और अब तक के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। टाटा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।